दोस्तों, ये कुत्ता अपने मालिक के साथ रहता था। ये कुत्ता खिड़की से बाहर देखता है तो सभी गांव वाले अपने कुत्ते को कपड़े पहनकर उन्हें घुमा रहे थे। तभी इस कुत्ते को अपने जैसे ही एक फीमेल डॉग दिखती है। बेटा, मन में लड्डू फूटा। जिसकी मालकिन भी बहुत सुंदर थी। बेटा, मन में दूसरा लड्डू फूटा। ये सब देखकर कुत्ते को बाहर जाना था, पर उसका मालिक 5 बजे घुमाने ले जाने वाला था। तो कुत्ता अपना शातिर दिमाग लगाता है और घड़ी की सुई घुमाकर जोर से भौंकता है। तो कुत्ते का मालिक देखता है कि 5 बज चुके हैं और कुत्ता भी बाहर जाने के लिए हो रहा था। तो उसका मालिक कुत्ते के गले में रस्सी बांधता है। तभी कुत्ता जल्दी से खींचते हुए ले जाने लगता है और लड़की के पैरों को सूंघते हुए एक पार्क में आ जाता है, जहां उसे वो लड़की दिख जाती है। मेरे को तो ऐसा धक धक हो रहा है। फिर कुत्ता लड़की के आगे से जाता है तो फीमेल डॉग उसे पलटकर देखने लगती है। जब कुत्ता उसकी तरफ देखने लगता है तो वो अपना मुंह सीधा कर लेती है। कुत्ता सोचता है और अपना हरामी दिमाग लगाता है और लड़के की टोपी उठाकर लड़की के पास फेंक देता है, पर भोसड़ी का लड़का टोपी को नहीं उठाता है। इतने में लड़की वहां से चली जाती है। तो लड़का कुत्ते को बांधता है। तो कुत्ता गुस्से में अपनी रस्सी से लड़का और लड़की को बांध देता है। तो लड़का कुत्ते को कहता है, साले कुत्ते, पैसा कहाँ है मेरा? तभी लड़के का पैर फिसल जाता है और दोनों पास की